गजरा सियाही तेरी कसूरी मगन मन मस्त मगन बस मगन मन मस्त मगन बस। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? क्या आप भी कुछ इस टाइप की रिंगटोन वीडियो बनाना चाहते हैं? तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से इस टाइप की रिंगटोन वीडियो बनाना सिखाऊंगा। तो इसके लिए आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।